Dear students, I am Rajesh Modi, EGT Maths in Kharvase Vidya Vihar. Today, we will discuss the new chapter, Areas Related to Circle. Today, we will discuss the perimeter and area of a circle and discuss about concentric circles. This is a circle. You have already studied about the circle. Now, perimeter of the circle, that is the boundary of the circle, and circumference, this is called circumference. Then circumference of a circle, that is equal to 2 pi r. O is the center of the circle, r is the radius. So circumference of a circle is 2 pi r, and area of a circle, that is equal to pi r square, where r is the radius of the circle. Now you already study about concentric circles. Concentric circles are those circles which have the same center but different radii. Here are two circles. These circles are concentric circles which have the same center O and radius are different. This circle has the radius small r and this circle has the radius capital R. Now you have to find the area enclosed between two concentric circles. Area enclosed between two concentric circles. अब इन टू कॉन्सेंट्रिक सर्कल्स में कौन एरिया कौन सा इनक्लोज हो रहा है, ये वाला. तो आपको इसका एरिया फाइंड आउट करना है. तो आप क्या करेंगे, एरिया ऑफ द लार्जर सर्कल माइनस एरिया ऑफ द स्मॉलर सर्कल. नाउ एरिया ऑफ द लार्जर सर्कल दैट इज इक्वल टू पाई आर स्क्वेयर एंड एरिया ऑफ द स्मॉलर सर्कल पाई कैपिटल स्मॉल आर स्क्वेयर. So you have to find the area enclosed between two concentric circles, that is equal to pi r square minus pi r square. Here r is capital and here r is small. Then pi is common, r square minus r square. That can be written as pi r plus r into capital R minus small r. That is the area enclosed between two concentric circles. So you have to solve the questions of exercise 12.1, which is based on these formulas: circumference, area, and area enclosed between two concentric circles. Now we will start exercise 12.1. Question first is, the radii of two circles are 19 सेंटीमीटर एंड 9 सेंटीमीटर रेस्पेक्टिवली. आपके पास टू सर्कल्स गिवन है जिनके रेडियस हैं 19 सेंटीमीटर एंड 9 सेंटीमीटर. फाइंड द रेडियस ऑफ द सर्कल विच हैज सर्कमफेरेंस इक्वल टू द सम ऑफ द सर्कमफेरेंसेस ऑफ द टू सर्कल्स. अब आपने एक ऐसे सर्कल का रेडियस फाइंड आउट करना है जिसके सर्कमफेरेंस इन दोनों सर्कल के सर्कमफेरेंस के सम के इक्वल है. सो रेडियस आर वन, लेट आर वन दैट इज इक्वल टू 19 सेंटीमीटर एंड आर टू दैट इज इक्वल टू 9 सेंटीमीटर. नाउ यू हैव टू फाइंड द रेडियस ऑफ द सर्कल विच हैज द सर्कमफेरेंस इक्वल टू द सम ऑफ द सर्कमफेरेंसेज ऑफ द टू सर्कल्स. द रेडियस ऑफ द रिक्वायर्ड सर्कल, लेट द रेडियस ऑफ रिक्वायर्ड circle that is equal to r, capital R centimeter. या आप small भी ले सकते हैं, हमने r1 r2 लिया था, small ही ले ले, small r, ठीक है. अब आपको निकालना है small r centimeter, radius of the required circle. अब circumference of the required circle फिर क्या हो जाएगी, let c, let then circum, ये आपका है circumference of required circle, that is equal to c. अब इसकी circumference हम मानते हैं c1 और इसकी circumference second की c2.
and circumference of the required circle C. Now C1, that is equal to 2 pi r1, ठीक है, and C2, that is equal to 2 pi r2, ठीक है बेटा, और C, circumference of the required circle, that is equal to 2 pi r. तो first circle की जो circumference होगी 2 pi r1, second circle की circumference 2 pi r2, and the circumference of the required circle is 2 pi r. Therefore, according to the question, the circumference of the required circle is equal to the sum of these two circumference of the sum of the circumference of the two circles. So 2 pi r, that is equal to 2 pi r1 plus 2 pi r2. ठीक है, c is equal to c1 plus c2. ठीक है बेटा, now you have to find r. 2 pi r, that is equal to 2 pi common r1 plus r2. 2 pi से 2 pi cancelled out. Then r is equal to r1 plus r2. So r is equal to r1 is 19 and r2 is 9. Therefore r is equal to 28 centimeter. और हमें यही find out radius of the circle, required circle find out करना था. That is r 28 centimeter. अंडरस्टैंड. नाउ जो सेकेंड क्वेश्चन है उसमें सर्कमफेरेंस की जगह आपके पास गिवन है एरिया, और एरिया जो है रेडियस ऑफ द सर्कल विच इज एरिया इक्वल टू द सम ऑफ द एरिया ऑफ द टू सर्कल्स गिवन है, तो आपको उसका रेडियस फाइंड आउट करना है. तो आप बिल्कुल जैसे फर्स्ट क्वेश्चन किया है उसमें सर्कमफेरेंस लिया हमने, सेकेंड क्वेश्चन में आप क्या लोगे, एरिया लेंगे. ठीक है, तो नाउ वी विल सॉल्व क्वेश्चन नंबर थर्ड. सेकेंड यू हैव टू ट्राई योर सेल्फ. थर्ड क्वेश्चन इज फिगर इज गिवन. इन दिस फिगर क्या गिवन है, एन आर्चरी टारगेट मार्क्ड विद इट्स फाइव स्कोरिंग रीजंस फ्रॉम द सेंटर ऑनवर्ड्स एज गोल्ड रेड ब्लू ब्लैक एंड व्हाइट. And the diameter of the region representing gold score is 21. ये जो diameter है gold score का ये 21 centimeter diameter है. And each of the other bands is 10.5. अब ये सब कितने कितने इनका भी 10.5 centimeter. ये भी कितने है 10.5. मतलब ये सारे जो band है वो कितने है 10.5 centimeter इनकी वो है width. ठीक है, फाइंड द एरिया ऑफ ईच ऑफ द फाइव स्कोरिंग रीजन. आपको इन फाइव स्कोरिंग रीजन का एरिया फाइंड आउट करना है, गोल्ड रेड ब्लू ब्लैक एंड व्हाइट. देखिए बेटा, आपके पास डायमीटर गिवन है गोल्ड रीजन का. डायमीटर ऑफ द रीजन रिप्रेजेंटिंग गोल्ड स्कोर इज 21 सेंटीमीटर. देन डायमीटर ऑफ गोल्ड रीजन that is equal to 21 centimeter. ठीक है, then you have then radius of gold region 21 upon 2 centimeter. ठीक है, अब आपको क्या निकालना है, एरिया. तो एरिया इज इक्वल टू एरिया ऑफ गोल्ड रीजन दैट इज इक्वल टू पाई आर स्क्वायर. ठीक है बेटा, 22 अपॉन 7 वैल्यू ऑफ पाई इज एंड 21 अपॉन 2 इंटू 21 अपॉन 2. ठीक है, तो ये आपके पास जब इसको कैलकुलेट करेंगे 11 इंटू 441 अपॉन 40. ठीक है, अब इसको आप मल्टीप्लाई कर लीजिए. अपॉन 14. ठीक है, और आप इसको और सॉल्व करेंगे तो ये आपके पास आ जाएगा 6.5 स्क्वायर सेंटीमीटर. ठीक है बेटा, अब आपके पास आ गया एरिया ऑफ गोल्ड रीजन. अब आपको निकालना है एरिया ऑफ रेड रीजन. अब आप क्या करेंगे कि अब आपके पास यहां जो रेडियस है ये वाला 10.5 और ये भी कितना है 10.5. तो आपके पास जो रेड रीजन जो
पूरा जो रेड तक का जो रेडियस है ये आपके पास आ गया 20, 10.5 एंड 10.5, 21 सेंटीमीटर। तो रेडियस ऑफ रेड रीजन, रेडियस ऑफ रेड रीजन दैट इज इक्वल टू 10.5 प्लस 10.5, 10.5 प्लस 10.5 दैट इज इक्वल टू 21 सेंटीमीटर। नाउ यू हैव टू फाइंड द एरिया ऑफ रेड रीजन, ये वाला। तो एरिया ऑफ रेड रीजन दैट इज इक्वल टू एरिया ऑफ द रेड एरिया ऑफ दिस माइनस एरिया ऑफ गोल्ड रीजन, ठीक है। तो आपको क्या करना है, एरिया ऑफ टोटल एरिया ऑफ रेड रीजन माइनस एरिया ऑफ गोल्ड रीजन, आपको पूरा इस टोटल एरिया में से इस गोल्ड रीजन का एरिया माइनस कर दोगे तो आपके पास इस रेड रीजन का एरिया आ जाएगा, ठीक है। तो आपको क्या हो गया बेटे, तो टोटल पहले आप रेडियस निकालेंगे यहां से लेकर यहां तक का, ठीक है। और इसमें से जैसे भी मैंने कॉन्सेंट्रिक सर्कल का कॉन्सेप्ट बताया था वो यही हो गया कि इनका सेंटर तो सेम है बट रेडियस डिफरेंट है, ठीक है। तो एरिया ऑफ द रेड रीजन दैट इज इक्वल टू, अब ये आपके पास ये पाई आर स्क्वायर था तो ये आप हो गया आपका आर वन, ये आपके पास रेडियस हो गया आर वन ले लो, तो पाई आर वन स्क्वायर माइनस पाई आर स्क्वायर, ठीक है। टोटल एरिया ऑफ दिस माइनस एरिया ऑफ गोल्ड रीजन, देन पाई कॉमन आर वन स्क्वायर माइनस आर स्क्वायर, ये आपने आर लिया ना बेटा। अब पाई इज इक्वल टू 22/7, अब आर वन आपका कितना है 21, 21 स्क्वायर माइनस, अब आर स्क्वायर कितना है आर दैट इज 10.5 स्क्वायर, ठीक है। तो आपने क्या किया, इस पूरे स्केयर में से इस गोल्ड रीजन, अब गोल्ड रीजन का तो हमारे पास था भी तो आप इसको भी वैसे भी सॉल्व कर सकते हैं। तो 22/7, 21 स्क्वायर ए स्क्वायर माइनस बी स्क्वायर, 21 प्लस 10.5, 21 माइनस 10.5 दैट इज इक्वल टू 22/7 31.5 इंटू 10.5, ठीक है बेटा। अब आप क्या करेंगे, इनको कैलकुलेट करेंगे, कैलकुलेट करने पर जो भी आपका आएगा इतना एरिया हो जाएगा रेड रीजन का, ठीक है, एरिया ऑफ रेड रीजन। सिमिलरली वी कैन फाइंड द एरिया ऑफ ब्लू रीजन, ब्लैक रीजन एंड व्हाइट रीजन। तब जब हम ब्लू रीजन का निकालेंगे तो आपका वही है, रेडियस कितना हो जाएगा 21 प्लस 10, 31.5 प्लस 10.5, तो इस पूरे का आप एरिया निकालेंगे और उसमें से आप रेड रीजन यहां तक आप इस एरिया को माइनस कर देंगे तो आपके पास ब्लू का आ जाएगा। तो ऐसे ही आप ब्लैक का निकाल सकते हैं, ऐसे ही आप व्हाइट का निकाल सकते हैं। जैसे मैंने अभी रेड का निकाला है कि आपने पूरा एरिया इसका रेड तक का निकाल के माइनस में गोल्ड का एरिया क्या कर दिया, माइनस कर दिया, ठीक है बेटा। तो सिमिलरली यू कैन फाइंड द अदर रेड रीजन, ठीक है। तो आप ये अपने यहां तक मैंने आपको करवाया है, बाकी आप ब्लू ब्लैक और व्हाइट का अपने आप सॉल्व करेंगे, ठीक है, अंडरस्टैंड। ओके, क्वेश्चन नंबर 4, द व्हील्स ऑफ ए कार आर ऑफ डायमीटर 80 सेंटीमीटर ईच एंड हाउ मेनी कंप्लीट रिवॉल्यूशंस डज ईच व्हील मेक इन 10 मिनट्स व्हेन द कार इज ट्रेवलिंग एट ए स्पीड ऑफ 66 किलोमीटर पर आवर। क्या क्वेश्चन है कि व्हील्स ऑफ ए कार, कार के व्हील्स जिनके डायमीटर कितना है 80 सेंटीमीटर है, वो कहते हैं हाउ मेनी कंप्लीट रिवॉल्यूशंस डज ईच व्हील, कि ईच व्हील कितने रिवॉल्यूशंस कंप्लीट करेगा मेक इन 10 मिनट्स, 10 मिनट में, When the car is traveling at a speed of, और कार के स्पीड है 66 किलोमीटर पर आवर। तो देखिए, इट मीन्स दैट इन 60 मिनट्स, आवर में 60 मिनट्स होते हैं, इन 60 मिनट्स द कार कवर्ड द डिस्टेंस 60 किलोमीटर। तो इन 60 मिनट्स डिस्टेंस कवर्ड बाय कार That is equal to 66 किलोमीटर है, तो आप इसको मीटर में चेंज कर लीजिए 66,000 मीटर, 1 किलोमीटर इज इक्वल टू 1,000 मीटर।
देन इन वन मिनट डिस्टेंस कवर्ड बाय कार 66,000 अपॉन 60, बट मेक इन 10 मिनट्स. इन्होंने पूछा है क्वेश्चन में कि कंप्लीट रिवॉल्यूशन इन 10 मिनट्स. तो 10 मिनट्स डिस्टेंस कवर्ड बाय कार दैट इज इक्वल टू 66,000 अपॉन 60 इंटू 10. तो ये आपके पास हो गया 11,000 मीटर. इट मीन्स दैट इन 10 मिनट्स द डिस्टेंस कवर्ड बाय द कार या डिस्टेंस कवर्ड बाय द व्हील ऑफ द कार दैट इज इक्वल टू 11,000 मीटर. बट द डायमीटर इज इन सेंटीमीटर. व्हील के जो डायमीटर है दैट इज 80 सेंटीमीटर ईच. सो यू हैव टू कन्वर्ट दिस इन सेंटीमीटर. तो 11,000 इंटू 100 तो ये आपके पास आ गया सेंटीमीटर. ठीक है, अब 11 लाख सेंटीमीटर. अब इतना डिस्टेंस कवर्ड किया गया है बाय द व्हील ऑफ द कार इन 10 मिनट्स. अब ये कह रहा है कि डायमीटर ऑफ द व्हील, डायमीटर ऑफ व्हील दैट इज 80 सेंटीमीटर. ठीक है, तो इन वन रिवॉल्यूशन डिस्टेंस कवर्ड बाई द व्हील दैट इज इक्वल टू सर्कमफेरेंस, मतलब एक वन रिवॉल्यूशन में वो एक सर्कल कंप्लीट करेगा, तो 2πr. तो 2 जब डायमीटर 80 सेंटीमीटर या 2r दैट इज इक्वल टू डायमीटर पाई डी. तो 22/7 इंटू डायमीटर कितना है 80. यहां पे हम 40 करके 2 इंटू 40 कर लेते, एक ही बात है, क्योंकि 2r किसके इक्वल होता है डायमीटर के. तो ये आपके पास हो गया इतने सेंटीमीटर. तो वन रिवॉल्यूशन में व्हील के द्वारा इतना डिस्टेंस कंप्लीट कर लेता है वन रिवॉल्यूशन में, और उसने टोटल डिस्टेंस कितना कंप्लीट किया है 11 लेग. ठीक है, इतने लेग सेंटीमीटर. सो यू हैव टू फाइंड द नंबर ऑफ रिवॉल्यूशंस. सो नंबर ऑफ रिवॉल्यूशंस दैट इज इक्वल टू टोटल डिस्टेंस ट्रेवल्ड डिवाइडेड बाय द डिस्टेंस ट्रेवल्ड इन वन रिवॉल्यूशन. देन नंबर ऑफ रिवॉल्यूशंस आपको फाइंड आउट करने हैं. देन नंबर ऑफ रिवॉल्यूशंस दैट इज द डिस्टेंस कवर्ड बाय द कार इन 10 मिनट्स दैट इज 11 लेग सेंटीमीटर डिवाइडेड बाय डिस्टेंस कवर्ड इन वन रिवॉल्यूशन 7760 डिवाइड बाय 7. अभी 7 कहां चला जाएगा आपका न्यूमरेटर में. तो 11 × 7/1760. ठीक है, तो आपको ये कैलकुलेट करना है. 0 से 0 कैंसिल. अब आप इसको कैलकुलेट करिए, 7 डिवाइडेड बाय 176. देन व्हेन यू हैव टू डिवाइड दिस बाय 176 दैट इज 4375 रिवॉल्यूशंस. अंडरस्टैंड? सो इन दिस टाइप यू कैन कैलकुलेट द नंबर ऑफ रिवॉल्यूशंस मेड बाय द व्हील्स ऑफ ए कार. Understand? Now question number 5th, last. Pick the correct answer in the following and justify your choice if the perimeter and the area of a circle are numerically equal. Then the radius of the circle is. Four options are given: 2 units, pi units, 4 units, and 7 units. Question is: कि perimeter and area of circle are numerically equal. तो let r is the radius of the circle, then let r is the radius of a circle, and then perimeter is circumference, then perimeter is 2πr, and area of the circle is pi r square. So according to question, perimeter is numerically equal to the area of the circle, so
टू पाई आर इज इक्वल टू पाई आर स्क्वेयर, ठीक है, देन कैंसिल पाई एंड टू आर इज इक्वल टू आर स्क्वेयर, सो आर से स्क्वेयर कैंसिल एंड आर इज इक्वल टू टू, हेंस फर्स्ट ऑप्शन ए इज करेक्ट, देन रेडियस ऑफ द सर्कल इज टू यूनिट्स, अंडरस्टैंड? So you have to complete the exercise 12.1. Okay, thank you.